गाइज मुझे पता है कि आप लोग मेरा वीडियो स्किप कर दोगे, लेकिन मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप वीडियो स्किप कर सकते हो, क्योंकि आप लोग तो हम जैसे छोटे यूट्यूबर का वीडियो देखना पसंद नहीं करते हो। आपको तो सिर्फ बड़े यूट्यूबर से मतलब है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है, जो बड़े यूट्यूबर है वो भी एक दिन छोटे यूट्यूबर हुआ करते थे, और आज वो बस आपकी सपोर्ट से ही बड़े यूट्यूबर बने हैं। जो चल बस मतलब जो ग्रो हो गए उनको तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस प्रॉब्लम है तो हम जैसे छोटे यूट्यूबर को। तो क्या आप हम जैसे छोटे यूट्यूबर को मौका नहीं देना चाहोगे? हमें सपोर्ट नहीं मिल सकता है। और फाइनली मैं आज देखना चाहता हूँ कि छोटे यूट्यूबर को कौन सपोर्ट